आज जो भी टाइपिंग टेस्ट दिए थे उनका रिजल्ट आ चुका है और सभी बच्चों को बता दूं कि टेस्ट देना बहुत ज़रूरी होता है। टेस्ट देने से आपको बेनिफिट होती है। देखिए यहाँ पे सारे रिजल्ट हमने तैयार कर लिया है जो भी स्टूडेंट दिए थे। तो शुरुआत में जो भी न्यू बच्चे हैं सेकेंड लेसन का टाइपिंग टेस्ट दिए थे, इंग्लिश भाषाओं में इंग्लिश लैंग्वेज का था, 10 मिनट का टेस्ट था। यहाँ पे सबसे प्रथम आपका ग्रॉस स्पीड। ग्रॉस स्पीड बच्चों वही स्पीड है आपकी जिसमें आपने जितने की आपने चलाए उसके अनुसार जो है उसकी काउंट की गई। उसमें जो आपकी जो एरर है यानी गलतियां है वो 7 है। जैसे कि दीपा कुमारी 17 का इनका नेट स्पीड है और ये अभी सेकेंड लेसन कर रहे हैं, स्टार्ट ही किए हैं, अभी ये नहीं किए हैं लेकिन फिर भी टेस्ट में इन्होंने आए। तो इससे फ़ायदा है कि कुछ ना कुछ तो इंक्रीज होता ही है। 7 गलती है और एक्यूरेसी जो इनका 94% है, बहुत ही अच्छा 90+ एक्यूरेसी आपको रखनी है। नेट स्पीड जो है इनका 16 रह गया। फिलहाल यहाँ पे रिजल्ट डिसक्वालीफाई किया गया है, इससे कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। आप लगातार मेहनत करें, हर संडे या एक संडे अल्टरनेट छोड़ करके जो है आपको टेस्ट रहेगी। अमृति कुमारी जो है इनका भी जो है जितने भी स्टूडेंट हैं न्यू सेकेंड लेसन का सुरमा टाइपिंग दिए थे इंग्लिश में, इनका ग्रॉस 43 है, गलतियां 16 हुई है। एक्यूरेसी इनका भी 97% है, बहुत बढ़िया है और इनका 42 है। तो फिलहाल जो है कि अंग्रेजी में बच्चों 30 पर इस बार किया गया है क्वालिफाई, तो इस वजह से इनका क्वालिफाई दिखा रहा है। इसके बाद है रागिनी कुमारी, इनका 60 ग्रॉस स्पीड है, बहुत अच्छा था लेकिन इन्होंने बहुत ज़्यादा गलतियां की। 257 एरर जो है इनको आए हुई है और 56% जो है इनका एक्यूरेसी आ गया, यानी कि इनका एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया। इनका 34 मार्क्स है, क्वालिफाइड है, बट इनको काफ़ी ज़्यादा मेहनत की आवश्यकता है लेटर सुधारने के लिए, क्योंकि लिखते समय क्या होता है कि कोई मिस्टेक या कैप्स लॉक ऑन रहने की वजह से लगातार गलतियाँ हो जाती है, वह दिक्कत करती है। खुशी कुमारी कोरोना से ही हैं, इनको इंग्लिश में आपका 58 का स्पीड और इनका और ज़्यादा गलती यानी 286। इनका एक्यूरेसी घट के बिल्कुल आधा हो गया यानी 50% और 29 जो है इनका नेट स्पीड आ गया। 58 होने के बाद सीधे आधा पे चले आए, इसलिए इनका जो है डिसक्वालीफाई कर दिया गया 1 नंबर के खातिर। इसके बाद लेकिन इससे घबराना नहीं बच्चों, अगले टेस्ट के लिए आपको तैयारी रखनी है। इसके बाद अंशु यानी मुस्कान कुमारी, इनका 57 है, एरर 87 है, एक्यूरेसी 84% है, 90 कम से कम रहना चाहिए पर फिर भी ठीक है। 48 जो है नेट स्पीड है, यानी सबसे फर्स्ट में जो है यही रहे हैं, क्वालिफाई हैं। इसके बाद आरती कुमारी, इनका इंग्लिश में 34 इनका ग्रॉस रहा है, 69 जो है इनका एक्यूरेसी है, 79 और 69 एरर है यानी गलती है। और आपको जो है फिंगर जो है ज़्यादा प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके फिंगर को चलाने का अभ्यास करें। 27 नंबर जो है आपका नेट स्पीड है। इसके बाद खुशी कुमारी 34 से है, इनका जो है कि ग्रॉस 30 है लेकिन 10 ही गलती हुई है, एक्यूरेसी अच्छा है, 29 का है, 1 नंबर के लिए ये भी जो है डिस्क्वालीफाई है, लेकिन रेगुलर मेहनत करना है आपको। इसके बाद नेहा कुमारी, ये भी जो है कि 41 नंबर जो है इनका आया, गलती भी 41 है, 90% एक्यूरेसी के साथ 37 जो है इनका नेट स्पीड आया, यानी कि अगर आपकी गलती कम होगी तो एक्यूरेसी अच्छा मिलेगी, साथ में नेट स्पीड अच्छा रहेगा बच्चों। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फास्ट टाइपिंग करेंगे तभी आपका स्पीड अच्छा होगा। इसके बाद मनीषा कुमारी जो कि अभी अभी शुरुआत किए हैं, इनको कुछ भी मालूम नहीं है लेकिन फिर भी इन्होंने टेस्ट कर दिया है। एक कीबोर्ड से नहीं लिख पाए, एक फिंगर दबा के लिखे, फिर भी बहुत अच्छा है। 10 इनका ग्रॉस स्पीड, 20 गलती, 80% एक्यूरेसी, 8 का नेट स्पीड रहा। इसके बाद अंजलि कुमारी अभी अभी शुरुआत किए हैं, इसमें से जो है इनका 12 नंबर जो है 12 नेट स्पीड था, 38 गलती हो गई, 75% एक्यूरेसी, 9 का नेट स्पीड है। इसके बाद धर्मवीर कुमार, इनका जो है देखिए 60 है लेकिन 184 गलती के बावजूद 70% जो है इनका एक्यूरेसी रह पाया है, इस वजह से इनका सीधे 60 से 42 आ गया है। क्वालिफाई है लेकिन फिर भी जो है गलती को सुधारने की आवश्यकता है बाबू। इसके बाद नैतिक कुमार,
24 इनका नेट स्पीड है, 50 गलती है सीधे, 79% एक्यूरेसी है, 19 से इनका डिस्क्वालीफाई है। इसके बाद सेकेंड राउंड चला बच्चों, जिनमें फाइनल टेस्ट की तरह चला है, जिस तरह से एग्ज़ाम में क्वेश्चंस होते हैं। इनमें जो है कि इंग्लिश चैप्टर 29 नंबर चैप्टर कर रहे थे, इनमें रवि कुमार, जिनमें चैप्टर नंबर 29 इंग्लिश का ही है। इनका जो 40 का स्पीड रहा, 42 गलतियां हुई, 90% एक्यूरेसी के साथ 36 नंबर है, यानी ये क्वालिफाई कर चुके हैं। मुकेश चौहान जी, जिन्होंने 29 का स्पीड रहा, 29 गलती रही, इसके बाद 89% के साथ 26 नंबर जो है इसका नेट स्पीड रहा, ये डिस्क्वालीफाई रहे। कुंदन सिंह, इनका जो है 41 जो है कि ग्रॉस स्पीड रहा, 31 गलती इन्होंने किया, 92% जो है इनका एक्यूरेसी रहा, 38 जो है नेट स्पीड आया, ये भी क्वालिफाई है। इसके बाद सुप्रिया कुमारी इस राउंड में जो है सबसे फर्स्ट आपके हैं, 52 नंबर जो है, 52 ग्रॉस स्पीड है, 41 गलतियां हुई है, जो कि गलती काफ़ी सुधारने की आवश्यकता है बाबू। 92% एक्यूरेसी है, 48 का जो है नेट स्पीड है, ये बहुत ही अच्छा नेट स्पीड है। इसमें टाइपिंग में क्वालिफाई होने का पूरा चांस हर जगह पे आपका बनेगा, लेकिन गलती जो है आपको सुधारनी होगी। अमरनाथ कुमार 31 जो है इनका ग्रॉस स्पीड रहा, 39 गलती, 87% जो है आपका एक्यूरेसी है, और 27 नंबर यानी 3 नंबर से आपका डिस्क्वालीफाई रहा है। अगले टेस्ट के लिए आप अच्छे से मेहनत करें। इसके बाद थर्ड राउंड में आपका हिंदी का एक टेस्ट चला था बाबू। हिंदी में 19 नंबर चैप्टर से, जिसमें मुकेश चौहान जी ने 26 नंबर इनका आपका ग्रॉस स्पीड रहा, 12 गलतियां हुई, 92% जो है एक्यूरेसी है, एक्यूरेसी ठीक ठाक है, 24 नंबर आ पाया, 1 नंबर के कारण डिस्क्वालीफाई रहे। कुंदन सिंह जी, इन्होंने हिंदी का भी शुरुआत कर रहे हैं, पूरा लेसन कंप्लीट नहीं है, लेकिन टेस्ट दिए। 13 जो है ग्रॉस स्पीड, 11 जो है एरर गलतियाँ, 84% जो है 84% एक्यूरेसी रही, और 11 इनका नेट स्पीड रहा, डिस्क्वालीफाई। सुप्रिया कुमारी 19 जो है कि 19 नंबर चैप्टर, 31 जो है इनका नेट स्पीड रहा। हिंदी में अभी बहुत प्रयास करने की ज़रूरत है बाबू। 22 जो है गलती होने के बाद 83% एक्यूरेसी, 26 का नेट स्पीड रहा, यानी कि थोड़ा सा के चलते क्वालिफाई हो चुके हैं, नहीं तो डिस्क्वालीफाई ही रहते। अमरनाथ कुमार 13 जो है इनका आपका ग्रॉस स्पीड, और 22 जो है गलती, 69% एक्यूरेसी के साथ 9 है। तो लिखा हुआ है बाबू नीचे में इसीलिए कि नो टेंशन, ट्राई नेक्स्ट टाइम योर बेटर एक्सपीरियंस। आप एक्सपीरियंस को बनाइए और अगले टेस्ट के लिए जो है सभी लोग अच्छे से मेहनत करें, और टाइपिंग के समय बातचीत बिल्कुल ना करें। अपना पूरा समय बाबू 1 घंटे जो है आप अपने काम पे, अपने कार्य पे, बिल्कुल सिस्टम पे ही फोकस करें, ताकि आपका स्पीड अच्छा बन पाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोग के नेक्स्ट टेस्ट में।